ଦୟାକରି ସମସ୍ତେ ପେନ୍ ଆଉ ପେପର ଧରିକି ରେଡି ହେଇଯାନ୍ତୁ ବିକଜ ଆଜି ଆମେ ଡିସ୍କସନ୍ କରିବା ସିଟିଂ ଆରେଞ୍ଜମେଣ୍ଟ। ମନେ ରଖିବେ ଆପଣ ଯୋଉ ଓଡବ୍ଲ୍ୟୁଏସ୍ ର ସିଜିଏଲ୍ ଏକ୍ଜାମ୍ ବନୁଛି କ୍ଲିୟର କଟ୍ ବ୍ୟାଙ୍କିଂ ର ପେପର କୁ ଇଏ ସୋ କରୁଛି, ରିଜନିଂ ପେପର କ୍ଲିୟର କଟ୍ ଆପଣ ଦେଖିବେ, ପଜଲ୍ ରଖିଛନ୍ତି, ତାପରେ ଆପଣ ସିଟିଂ ଆରେଞ୍ଜମେଣ୍ଟ ରଖିଛନ୍ତି, ତାପରେ ଆପଣ ଦେଖିପାରୁଥିବେ ତା ସହିତ ଆପଣ କୋଡିଂ ଡିକୋଡିଂ ହେଇଗଲା, ଆଲଫାବେଟ୍ ସିରିଜ ହେଇଗଲା, ବାକି ରିଜନିଂ ଯାହା ବି ଆପଣଙ୍କର ନର୍ମାଲ ବ୍ୟାଙ୍କିଂ ଏକ୍ଜାମ୍ ଆସେ ସେଇ ସବୁ ଜିନିଷକୁ ଆପଣ ଫୋକସ୍ କରାଯାଉଛି। ତ ସେଥିପାଇଁ ଯାହା ବି କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ କରିବେ ନିୟରଲି ରିଲେଟେଡ୍ ରହିବ ବ୍ୟାଙ୍କିଂ ସହିତ, ତ ସେଥିପାଇଁ ସମସ୍ତେ ପେନ୍ ପେପର ଧରି ରେଡି ହେଇଯାନ୍ତୁ, ସବୁତକ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍କୁ ନିଜେ ସଲ୍ଭ କରିବେ। ମନେ ରଖିବେ ଆଜି ମୁଁ ସିଟିଂ ଆରେଞ୍ଜମେଣ୍ଟର ଲିନିୟର ସିଟିଂ ଆରେଞ୍ଜମେଣ୍ଟ କରିବି, ଯେଉଁଠିକି ଆପଣ ନର୍ମାଲ ସିଙ୍ଗିଲ ଲାଇନ୍ ଫେସ୍ କରୁଥିବେ ନର୍ଥ କିମ୍ବା ଆପଣ ସାଉଥ ହେଇଗଲା। ମନେ ରଖିବେ ଯଦି କୌଣସି କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ରେ କୌଣସି ଡିରେକ୍ସନ୍ ଦେଇନଥିବ, ସେ ନର୍ଥକୁ ସାଉଥକୁ ଫେସ୍ କରୁଛନ୍ତି, କୌଣସି ଡିରେକ୍ସନ୍ ଦେଇନଥିବ, ସେଥିପାଇଁ ସମସ୍ତେ ନର୍ଥ ଫେସ୍ ନେଇକି କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍କୁ ସଲ୍ଭ କରିବେ। ଷ୍ଟାର୍ଟିଂରେ ଇନ୍ଷ୍ଟ୍ରକ୍ସନ୍ ଦେଇଦେଉଛି, ଯଦି କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ଗିଭେନ୍ ଥିବ ଡାଇରେକ୍ଟଲି ଆମେ ସେଇ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ଅନୁସାରେ ନର୍ଥ ଫେସ୍ କରିକି ସଲ୍ଭ କରିପାରିବା, ନହେଲେ ସାଉଥ ଫେସ୍ କରିକି ସଲ୍ଭ କରିପାରିବା। ତା ସହିତ ମନେ ରଖିବେ ପାରାଲେଲ ଲାଇନ୍ର ବି ମୁଁ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ କରିବି, ପାରାଲେଲ ଲାଇନ୍ ମାନେ ଦୁଇଟା ଲାଇନ୍ ଥିବ, ଇଏ ଆପଣ ସାଉଥକୁ ଫେସ୍ କରୁଥିବେ, ଆପଣ ନର୍ଥକୁ ଫେସ୍ କରୁଥିବେ, ଏ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ବି ମୁଁ କରେଇବି। ସେଥିପାଇଁ 10ଟା କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ଅଛି ଗୋଟେ ଭିଡ଼ିଓରେ, 10ଟା ଆପଣଙ୍କର ସିଟିଂ ଆରେଞ୍ଜମେଣ୍ଟ କରିବା ପସିବୁଲ ନୁହଁ, ତ ତଥାପି ମୁଁ ଟ୍ରାଏ କରିବି 10ଟା ବନେଇବା ପାଇଁ। ମୋ ସହିତ ସବୁତକ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍କୁ ଥରେ ଗୋ ଥ୍ରୁ କରିଦିନ୍ତୁ, ବେସିକ୍ଠୁ ନେଇକି ଆମେ ଆଡ଼ଭାନ୍ସକୁ ଯିବା, ଆଉ ଚେଷ୍ଟା କରିବା ଯେ ନେକ୍ସଟ କ୍ଲାସ୍ରେ ସର୍କୁଲାର ଆରେଞ୍ଜମେଣ୍ଟ ଯାହା ବି ଆପଣଙ୍କ ପାଟର୍ନ ବନିପାରିବ ସବୁତକ ଆମେ ଡିସ୍କସନ୍ କରିବା। ମୋତେ ଲାଗୁଛି ଆର କ୍ଲିୟର କଟ୍ ଆପଣଙ୍କର ରିଜନିଂଟା ବ୍ୟାଙ୍କିଂ ପାଟର୍ନକୁ ଫଲୋ କରିନବ, ସେଥିପାଇଁ ସବୁତକ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍କୁ ଗୋ ଥ୍ରୁ କରନ୍ତୁ, ବିକଜ୍ ଏହାର ରିଲେଟେଡ୍ ମୁଁ ବଢ଼ିଆସେ ଜାଣିଛି, ଆପଣ ଭଲସେ ବୁଝିବା ପାଇଁ ଚେଷ୍ଟା କରିବି। ଆଉ ଗୋଟେ ଛୋଟିଆ ଇନଫର୍ମେସନ୍ ଦେଉଛି, ଯେଉଁମାନେ ଟେଲିଗ୍ରାମ ବ୍ୟାଚ୍ରେ ମୁଁ ଜଏନ୍ କରୁଛ ସବୁତକର PDF ପାଇବେ, ଯେଉଁ ଯେଉଁ ଚାପ୍ଟର ଆପଣ ଖୋଜୁଛନ୍ତି ସବୁତକର ଚାପ୍ଟର ମୁଁ ନିୟରଲି PDF 20 ତାରିଖ ପୂର୍ବରୁ ସବୁତକ ଧୀରେ ଧୀରେ ଅପଲୋଡ଼ ହେଇଯାଇଥିବ। ଯେଉଁମାନେ ଜଏନ୍ କରିବା ପାଇଁ ଜଏନ୍ କରିପାରିବେ, ଦେଖନ୍ତୁ କାହାକୁ ମୁଁ ରିକ୍ୱେଷ୍ଟ କରିକି ଜଏନ୍ କରୁନି, ଆପଣ ନିଜ ଇଚ୍ଛାରେ ଆସିକି ଜଏନ୍ କରିପାରିବେ। ଆପଣ ଯଦି ଲାଗୁଛି ନିଜ ଫ୍ରେଣ୍ଡ ଯଦି ଜଏନ୍ କରୁଛନ୍ତି ପଚାରିକି ଆସି ଜଏନ୍ କରିପାରିବେ, ସେଇଟା ଆମ ଟେଲିଗ୍ରାମର କୁଇଜ୍ ବ୍ୟାଚ୍ ରହୁଛି, କ'ଣ କହିଲେ ଟେଲିଗ୍ରାମର କୁଇଜ୍ ବ୍ୟାଚ୍ ରହୁଛି, ମାନୁଛି ପ୍ରମୋସନ୍ କରୁଛି, ପ୍ରମୋସନ୍ କରିବାରୁ କିଛି ପିଲା ଜାଣୁଛନ୍ତି, କିଛି ପିଲା ଫ୍ରିରେ ବି ଜଏନ୍ କରିପାରୁଛନ୍ତି, ଯେଉଁମାନଙ୍କ ଆକାଉଣ୍ଟରେ 50 ଟଙ୍କା ତଳକୁ ବାଲାନ୍ସ ଅଛି ସେମାନେ ଡାଇରେକ୍ଟଲି ମୋତେ ସ୍କ୍ରିନ୍ସଟ୍ ଦେଖେଇବ, ମୁଁ ଆପଣଙ୍କୁ ଫ୍ରି ଅଫ୍ କଷ୍ଟରେ ଜଏନ୍ କରିଦେବି। ଆଉ ଯେଉଁମାନଙ୍କର ଠିକ୍ଠାକ୍ ପଇସା ଅଛି, ଲାଗୁଛି ମୋର ଭାଲ୍ୟୁ ଅଫ୍ ଏଫୋର୍ଟ ସେଠି କିଛି ଅଛି, ଡେଫିନେଟ୍ ଆପଣଙ୍କ ନୂଆ ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟ ଯେଉଁମାନେ ଅଛ 149 ପ୍ରାଇସ୍ ଦେଇକି ଜଏନ୍ କରିପାରିବ। ଯେଉଁମାନେ ଓଲ୍ଡ ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟ ମାନେ ଏସବୁ ବ୍ୟାଚ୍ରେ ଯେଉଁ 4000 କେତେ 500 ପିଲା ଥିଲ, ସେମାନେ 100 ଟଙ୍କା ଦେଇକି ଆପଣ ଜଏନ୍ କରିପାରିବେ। ଏଇ ନମ୍ବରରେ ଡାଇରେକ୍ଟଲି ଆପଣ ପେମେଣ୍ଟ କରିକି ସ୍କ୍ରିନ୍ସଟ୍ ଦେଇଦେବେ। ଇଂଲିଶର କୁଇଜ୍ ଚାଲୁଛି, ଓଡ଼ିଆର କୁଇଜ୍ ଚାଲୁଛି, କମ୍ପ୍ୟୁଟର କୁଇଜ୍ ଚାଲୁଛି, ମ୍ୟାଥ୍ ଆଉ ରିଜନିଂର କୁଇଜ୍ ଚାଲୁଛି, ଆସିକି ଆଟେଣ୍ଡ କରିପାରିବେ। ତା ସହିତ ସବୁତକ PDF ପାଇଛି, ବସ୍ PDF ଗୋଟେ ଷ୍ଟ୍ରକ୍ଚର ଦେଖିଦେଉଛି, ମ୍ୟାକ୍ସିମମ୍ PDF ପାଉନାହାନ୍ତି, ମୁଁ ଆପଣଙ୍କୁ କହିଦେଉଛି ଏଇ ଟେଲିଗ୍ରାମ ବ୍ୟାଚ୍ ରହିଲା, ଦେଖିପାରୁଥିବେ ଆପଣ କମ୍ପ୍ଲିଟ୍ ହିଷ୍ଟ୍ରି PDF ପାଇଯାଇଥିବେ, ପାର୍ଟନରସିପ୍ ହେଇଗଲା, କୋଡିଂ ହେଇଗଲା, ଫଣ୍ଡାମେଣ୍ଟାଲ ଅଫ୍ କମ୍ପ୍ୟୁଟର ଦେଇଦେଇଛି, ତାପରେ ବିଭକ୍ତି ରହିଗଲା, ଓଡ଼ିଆ ଆକ୍ଟିଭ୍ ପ୍ୟାସିଭ୍, ସବୁତକ PDF ଆଭେଲେବୁଲ୍ ଅଛି। ମନେ ରଖିବେ ଏଠି ଆପଣ ଆସିଲା ପରେ ଫାଇଲ୍କୁ ଥରେ ଚେକ୍ କରିବେ, ଯେଉଁମାନେ ଅଲରେଡି ବ୍ୟାଚ୍ରେ ଅଛ 1600-1700 ପିଲା ଅଛ, ଫାଇଲ୍ ଆସି ଚେକ୍ କରିବେ, ସବୁତକ PDF ଏଠି ଆଭେଲେବୁଲ୍ ଅଛି, ଡାଉନଲୋଡ୍ କରିକି ଆପଣ ଇଚ୍ଛା ହେଲେ ପଢ଼ିପାରିବେ। ଆପଣଙ୍କ ଉପରେ ଡିପେଣ୍ଡ କରି ଆପଣଙ୍କ ପାଇଁ ଯଦି ଅଦର ମ୍ୟାଟେରିଆଲ୍ ଅଛି ତାକୁ ବି ପଢ଼ନ୍ତୁ, ସିଲେକ୍ସନ୍ ପାଇଁ ଯାହା ଯାହା ଆପଣଙ୍କ ପାଇଁ ଦରକାର ସବୁତକ ପଢ଼ିବା ପାଇଁ ଚେଷ୍ଟା କରନ୍ତୁ। ଇଏ ପ୍ରାଇଭେଟ୍ ବୁକ୍ ମାନେ ପ୍ରାଇଭେଟ୍ ଗ୍ରୁପ୍ ଅଛି, ସେଥିପାଇଁ ଟେଲିଗ୍ରାମରେ ସର୍ଚ୍ଚ କଲେ ଆପଣ ପାଇବେନି, ତ ବହୁତ କିଛି ପ୍ରମୋସନ ହେଇଗଲା ଡାଇରେକ୍ଟଲି, ଯେଉଁମାନଙ୍କୁ ଖରାପ ଲାଗୁଛି ପ୍ରମୋସନ ଟିକେ ସ୍କିପ୍ କରିକି ପଳାଇ ଆସିବେ। ଓକେ, ଡାଇରେକ୍ଟଲି ଯିଏ ବୁଝିବା ପାଇଁ ଚେଷ୍ଟା କରିବେ, ଆପଣ ସେମାନେ 1 ନମ୍ବର କୋଶ୍ଚନ୍ ଅଛି, ଆକୁ ସଲ୍ଭ କରିବା ପାଇଁ ଚେଷ୍ଟା କରନ୍ତୁ, ମୋ ସହିତ ପୁରା ଲାଷ୍ଟ କଥା ବନାନ୍ତୁ, ବେସିକ୍ଠୁ ନେଇକି ଆଡ଼ଭାନ୍ସ ସବୁତକ ସଲ୍ଭ କରିବା ପାଇଁ ଚେଷ୍ଟା କରିବେ। ଷ୍ଟାର୍ଟିଂରେ କହୁଛି ମୋ କଥା ବହୁତ ଜଣଙ୍କୁ ସ୍ପିଡ୍ ଲାଗିବ, ସେଥିପାଇଁ ଟିକେ ସ୍ଲୋ କରିକି 0.75x ଦେଖିନେବେ, ଯେଉଁମାନଙ୍କୁ ସ୍ଲୋ ଲାଗୁଛି ଟିକେ ଫାଷ୍ଟ କରିକି ଦେଖିନେବେ। 1 ନମ୍ବର କୋଶ୍ଚନ୍ ସେ କହୁଛି, ଓକେ 6% ABCDE, ମନେ ରଖିବେ ଲିନିୟର ସିଟିଂ ଆରେଞ୍ଜମେଣ୍ଟ ମାନେ ସିଙ୍ଗିଲ ଲାଇନ୍ରେ ସିଟିଂ ଆରେଞ୍ଜମେଣ୍ଟ ଇଏ ରହୁଛି। ଓକେ, ସିଟିଂ ଆରେଞ୍ଜମେଣ୍ଟ ବହୁତ ପ୍ରକାର ଅଛି, ଲିନିୟର ଅଛି, ତା ସହିତ ଆପଣ କହିପାରିବା ପାରାଲେଲ ଲାଇନ୍ ଅଛି, ତାପରେ ମନେ ରଖିବେ ସର୍କୁଲାର ବେସ୍ ଅଛି, ତାପରେ ଆପଣ ମନେ ରଖିବେ ସ୍କୋୟାର ରେକ୍ଟାଙ୍ଗେଲ, ଏସବୁ ବହୁତ ଗୁଡ଼ିଏ ଅଛି, ଆମେ ଧୀରେ ଧୀରେ କରିବା, ଟେନସନ୍ ନିଅନ୍ତୁ। ଓକେ, ସେ କହୁଛି 6% ABCDEF ଆର୍ ସିଟିଂ ଇନ୍ ଏ ଲାଇନ୍, ତ 6 ଜଣ ବସୁଛନ୍ତି, ଆମେ ଡାଇରେକ୍ଟଲି ମୁଁ 6 ଜଣଙ୍କୁ ଇଣ୍ଡିକେସନ୍ ଦେଇଦେଉଛି, ବହୁତ ବଢ଼ିଆ କଥା। ଏଠି ଡିରେକ୍ସନ୍ ଜଣା ନାହିଁ, ତ ମୁଁ ଆପଣ ଡାଇରେକ୍ଟଲି ନେଇଯିବି, କ'ଣ ନର୍ଥ ନେଇକି ଆପଣ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍କୁ ସଲ୍ଭ କରିପାରିବେ, 3-3-6 ନେଇକି ଆମେ ନର୍ଥ ନେଇକି ଆମେ ସଲ୍ଭ କରିପାରିବା। ଇ ଇଜ୍ ବିଟୁଇନ୍ କାକା ଭିତରେ, ଇ ଯିଏ ଅଛି ବିଟୁଇନ୍ କାକା ଭିତରେ, ସେ କହୁଛି ଡି ଆଉ ଏଫ୍, ମନେ ରଖିବେ ଇ ଯିଏ ଅଛି ଡି ଆଉ ଆପଣଙ୍କର ଏଫ୍ ଭିତରେ ଅଛି, ତ ଠିକ୍ ଅଛି। ମନେ ରଖିବେ ଆପଣ ଇ ଯଦି ବିଟୁଇନ୍ କହୁଛି ଡି ଆଉ ଏଫ୍, ତ ଏମିତି କଣ୍ଡିସନ୍ ବନିପାରିବ, ଆଉ ଗୋଟେ କଣ୍ଡିସନ୍ ମନେ ରଖିବେ ଇ ଆପଣଙ୍କ ଏଠି ରହିବ, ଆପଣ ଏଫ୍ ଏଠି ରହିପାରିବ, ନହେଲେ ଏଠି ଡି ବି ରହିପାରିବ, ଏମିତି ଆପଣଙ୍କ କଣ୍ଡିସନ୍ ବନିପାରିବ, ସମସ୍ତେ ବୁଝିବେ। ତାପରେ ସେ କହୁଛି ଏସ୍ ଏସ୍ ସେକେଣ୍ଡ ଟୁ ଦ ରାଇଟ୍ ଅଫ୍ ଏଫ୍, ତାମାନେ ଏଫ୍ ର ସେକେଣ୍ଡ ରାଇଟ୍ରେ ଆପଣ କିଏ ବସିବ, ଏ ବସିବ, ଏଇଟା ଆପଣ ମନେ ରଖିବେ, ଏଇଟା ଆପଣ ସେକେଣ୍ଡ କଣ୍ଡିସନ୍, କ'ଣ କହିଲେ ସେକେଣ୍ଡ କଣ୍ଡିସନ୍, ସବୁତକ କଣ୍ଡିସନ୍କୁ ଲେଖିଦେବେ, ତାପରେ ଆପଣ ପୁଟ୍ କରିଦେବେ, ଡାଇରେକ୍ଟଲି ଆପଣ ଆନ୍ସର୍ ପାଇବେ। ଓକେ, ତାପରେ ସେ କହୁଛି ସି ଇଜ୍ ଆଟ୍ ଏକ୍ସଟ୍ରିମ୍ଲି ରାଇଟ୍, ତାମାନେ ସିଏ ଡେଫିନେଟ୍ଲି କହିଲା ସିଏ ଆପଣ ରାଇଟ୍ ହ୍ୟାଣ୍ଡ, ମନେ ରଖିବେ ଏଇଟା ଆପଣ ରାଇଟ୍ ରହିବ, ଏଇଟା ଆପଣ କ'ଣ ରହିବ, ଲେଫ୍ଟ ରହିବ, ଇଜି କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ଅଛି, ହାଲାକି ସମସ୍ତେ ସଲ୍ଭ କରିକି ପଳେଇବେ। ତାପରେ ସେ କହୁଛି ହୁଇ ସିଟିଂ ସେକେଣ୍ଡ ପ୍ଲେସ୍ ଅଫ୍ ଦ ଲେଫ୍ଟ ଅଫ୍ ସି, ତ ବର୍ତ୍ତମାନ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍କୁ ସଲ୍ଭ କରିବା, ଏତିକି ତ ଡାଇଗ୍ରାମ ପାଇଗଲେ ସମସ୍ତେ। ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍କୁ ଯେତେବେଳେ ସଲ୍ଭ କରିବା, ମନେ ରଖିବେ ସେ କହୁଛି ଏଫ୍ ର ସେକେଣ୍ଡ ରାଇଟ୍ରେ ଏ ଆସିବ, ତ ଯଦି ଆମେ ଏଫ୍ ର ସେକେଣ୍ଡ ରାଇଟ୍ ସେ, ତାହେଲେ ଏଇ ଡାଇଗ୍ରାମ ତ କେବେ ବି ପସିବୁଲ୍ ହେବନି, ଏଇ ଯେଉଁ ଡାଇଗ୍ରାମ ଅଛି ଏଇଟା କେବେ ବି ପସିବୁଲ୍ ହେବନି, ବିକଜ୍ ଯଦି ଆମେ ଏଫ୍କୁ ଏଠି ବସୁଛେ ସେକେଣ୍ଡ ରାଇଟ୍ରେ ଆପଣ ଡି ପଳେଇ ଆସୁଛି, ଯେଉଁଟାକି ଆପଣ ଏ ବସିବାର ଥିଲା, ତ ଏଇ ଡାଇଗ୍ରାମ ଡାଇରେକ୍ଟଲି ଏଲିମିନେଟ୍ ହେଇଗଲା, ତ ଗୋଟେ ଡାଇଗ୍ରାମ ମଧ୍ୟରେ ଏଇଟା ପହଞ୍ଚିଲା, ତ ଆମେ ଏଇଟା ଡି ଆମେ ଡି ଇ ଏଫ୍କୁ ସିରିଏଲି ଆରେଞ୍ଜ କରିବା, କ'ଣ କହିଲେ ଡି ତାପରେ ଆପଣ ଇ ଆସିବ, ତାପରେ ଆପଣ ଏ
एफ आसिबो एफ्र गोटे छाड़ी कि आपको ए बसिया पड़ो एटा आप फिक्स डायग्राम समस्त आई थिंक धरी सारे ये डायग्राम आप बनब तो डायरेक्टली पुट आउट करने चेस्ट करेंगे आपको डी रही है ये ई रही है ये एफ रही है गोटे गैप छाड़ी ए रहा होप सो ए डायग्राम समस्त पिक कर सारे यहाँ कौन पर एलिमिनेट है मुझ समस्त अलरेडी कही दीजिए बिकज आप जब आपको एमती बन एफ सॉरी एफ आप इ आउ आप डी बसाऊँ तो आप देखते यार ए कंडीशन को पुट कराया तो मैंने एफ्र सेकंड राइट में ए आसवर आसाला जोटा कि डी अच्छी जोटा कि टोटल भूल आप आरेंजमेंट बनी पारे ना समस्त बुझीगले ना समस्त कन्सेप्ट पूरा क्लियर थी आउ बर्तन आम डायरेक्ट जाए बी को पुट कर बिकज बी आउ रिमेनिंग था सी कहे हु इज द सिटिंग सेकंड प्लेस टू द लैपटॉप सी सी एटा अपन सी मन कि नॉर्थ को फेस कर तो डेफिनेट तरह लेफ्ट बनब सेकंड लेफ्ट आप बसते बी बसते तो डेफिनेट ऑप्शन आप रही बी सी राइट आंसर रही होप सो समस्त चूज कर पाइबे नहीं जाए जो दुई नंबर क्वेश्चन ये भी आप छोटिया क्वेश्चन अच्छे आपको समस्त सॉल्व कर देबे टिके धीरे धीरे मुझे लेंथ को बढ़ाया चेस्ट करेंगे सी कहे सिक्स फ्रेंड छः अच्छे मुझे छः डायरेक्टली आप डायग्राम बसई दे वन टू आप चार पाँच छः मन रखिए सब आप जब नुआ नुआ सल्व करते पसबिलिटी केस नहीं जी बिकज किसी ग्यारंटी नहीं दुटा पसबल बनी पारे स्टार्टिंग में दुटा पसबल केस नहीं जाऊँ ओके सेटिंग एन रो फेसिंग टू नॉर्थ समस्त नॉर्थ को फेस कर तो मुझे उपरको साइन दे सारे से टेंशन ना जबाने आगे बढ़ा सी इज सिटिंग बिटवीन ए आउ मन रखिए सी कहते सी जे बस क्या भितर बस ए आउ इ भितर बस आप गोटे कंडीशन मन रखिए अल्टर चेंज भी हो पाए यहाँ आम नर्माली आपको कही आम सी एपटे लेफ्ट्रे ए आउ इठी आप एमती भी बसी पारे ओके समस्त बुझे तपे कहे डी इज नॉट एट द एंड मैंने सी कहे डी कौन सी एंड रे बस ना तो आम डी कंडीशन को ये पकईकि काटिद फास्ट आप क्लीयर कट बुझे चाहते डी कौन सी एंड रे बस ना पॉसिबिलिटी केस नहीं बनबे हालांकि यार 20-30 सेकंड अधिक हो बट क्वेश्चन एक्यूरेसी बनी जी ओके डी इज नॉट एट द एंड ओके बी इज सिटिंग इमीडिएट राइट ऑफ ई ताने से कोची ई रो राइट आपन के बसिबो ई रो राइट रे के बसिबो बी ताने ए कंडीशन फूनी कटला यार ए कंडीशन केबे हे परबोनी एठी आपन सी बसी साचे हमें बी को एठी बसई परबेनी ई रो इमीडिएट राइट रे अब सो मोकते समस्त बुझी गेल ताने हमें ई रो इमीडिएट राइट रे काग बसईबा बी को बसई देबा तो ए डायग्राम ता आपन एक्जेक्टली आदर फिट करिया कथा करबो तापर एफ इज नॉट इदर राइट एंड ताने ओके डेफिनेट हमें एफ को एठी बसई परबा नाही कोगले एफ को एठी हमन बसई परबा नाही तो डेफिनेट ई जो डायग्राम ता चा कंप्यूट करे पय चेष्टा करबा देखिबा आदर केतरे रे हमें आंसर बन जदी मोदर किछ मिस होतबो अकाउंट थरे चेक करबे बेस्ट रहबो ओके तापर हम बर्तन डायग्राम को पुट आउट करने चेस्ट करवा ओके देखो ए सी ई बी मुझे ट्राई करुच्ची कौन कहे ए सी ई बी तो मुझे ट्राई करुच्ची ए सी ई बी ए सी ई बी तो डेफिनेट आम ये कौन बस पार्बा एफ को बसा डी बसा पड़ो जोटा कि टोटाली आप पसबल हो पारे ना तो आम सेकेंड थे ट्राई कर सेकेंड आप कौन कौन बन पड़े मन रखिए गोटे काम करवा जदि एफ बसी पड़े राइट एंड रे आम जब एफ को लेफ्ट एंड रे बसई दे देखिए कम बनुच्छी ना नहीं मन रखिए आप एफ को एटी बसूँ कौन कहे एफ को एटी बसूँ तो डी को एटी बसाया पड़ा तापर सीरीयली आप ए सी ई आउ कौन है बी ए चार्टा आप बसगला यहाँ आप फाइनालाइज आंसर हम कौन पर आपको बुझे दूसरे क्लीयर कट आप बुझीपारे से कहे डी कौन से एंड रे बसी पारे ना तो डेफिनेट आम जदि आम एफ को ये पुट करवा आम डी को ये बसई पार यहाँ समस्त बुझे आदि आप कहे सर आम एफ को लेफ्ट एंड रे बस ए जगह बसा तो आप पारे बिकज डी गोटे पोजिशन दरकार मझे तो हम सब मत समस्त बुझे ए डायग्राम तो आप क्लीयर कट करदे ठीक अच्छे मुझे आउ थे कहूँ जो मैंने कन्फ्यूज डाउट क्लीयर है डाउट जो अच्छी मैं आउ थे कहूँ देखो छः जन अच्छे ओके सर छः जन अच्छे तीन चार पाँच छः जो मानकर क्लीयर होगा जो देख रहे नेक्स्ट क्वेश्चन को मूव कर दिखाते टाइम जमा भी बर्बाद करते ना ओके से कहे सी इज सिटिंग बिटवीन आप क्या भितर सी जो अच्छे आपको ए आउ इ भितर बस पार्बो आउ गए एमती भी डायग्राम हो पारे कारण ये जो कंडीशन होता है आम नहीं पार्बा इ आपको हो पारे आप सी हो पारे इ आप ए पार्बो ए दुटा भी गोटे बनब ओके डी इज नॉट एट द एंड तो मैंने डी सी कहे एंड रे बस ना कौन कहे डी आप एंड रे बस बी इज सिटिंग इमीडिएट राइट ऑफ ई तो जी ई राइट रे बस तो डेफिनेट ए कंडीशन बनीज यहाँ तो टोटाल कटिगला तो मैंने चार जन को सिटिंग पोजिशन पाई सारे ओके सी कहे एफ इज नॉट एट द राइट एंड तो मैंने एफ आम ये आसो जब मुझे आप सी ई डी को बसईदेली कौन कहली आपको ए सी ई जब आप ए सी ई आउ आप बी एमती बसई देते तो डेफिनेट आपको कौन बसा पड़ो ये आप डी बसा पड़ो तो एफ बसा पड़े बिकज आम एफ तो ये बसई पारे जोटा कि ए कंडीशन आपको सैटिस्फाई करें तो डेफिनेट आम कौन करें पड़ो ये एफ्टा जो राइट एंड रे बस आम लेफ्ट एंड रे बसईदे आउ डी पोर्शन मन रखे एक दुई तीन चार मैंने ये आसो तो सीरीयली एससीईडी बस अच्छी ए सी ई आउ बी बसई देते आउ डी को डेफिनेटली बसाया पड़ो जहाँ आप क्वेश्चन राइट आंसर हो सो दुई नंबर समस्त क्वेश्चन बुझे रिलेटेड गोटे क्वेश्चन थी हु इज सिटिंग एट द एक्सट्रीम ऑन द एक्सट्रीम राइट तो डेफिनेट राइट आप किए बस समस्त जानते बी बस डेफिनेट आंसर दे पारे ये कौन आपसन ए राइट आंसर हो सो दुई नंबर क्वेश्चन भी समस्त बुझे नेक्स्ट तीन नंबर क्वेश्चन अच्छे तीन नंबर क्वेश्चन भी इजी अच्छे समस्त आंसर दे पारे जल्दी टे ट्राई करते बहुत गुड क्वेश्चन अच्छे
ଟ୍ରାଏ କଲେ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ କଥା। ସେ କହୁଛି 5% ଦେଖନ୍ତୁ, 5 ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍ ଅଛନ୍ତି, ଓକେ ନେଇଯାଉଛି ଆପଣ 5 ଜଣ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍କୁ ନେଇଯାଉଛି, 1 ଆପଣଙ୍କ 2 ହେଇଗଲା, ୟେ ଆପଣ 3 ହେଇଗଲା, ୟେ ଆପଣ 4 ହେଇଗଲା, ୟେ ଆପଣ 5 ହେଇଗଲା। ଆଉ ଗୋଟେ ପସିବିଲିଟି କେସ୍ ନେଇଯାଉଛି, କାଳେ ଆପଣଙ୍କ ଦରକାର ପଡ଼ିଲା ତ କାହିଁ ଆମେ ଟେନସନ୍ ନେବା, ଆରାମସେ କୋଶ୍ଚିନ୍କୁ ସଲ୍ଭ କରିପାରିବା। ଓକେ, ସେ କହୁଛି ଯେତେ ରୋଲ୍ ଆପଣଙ୍କ ଫେସିଂ ସାଉଥ୍ ହେୟାର, ତାପରେ କୋଶ୍ଚିନ୍ ଡାଇଗ୍ରାମ୍ ଭୁଲ ହେଇଗଲା, ଯାଇକି ଆପଣ କୋଶ୍ଚିନ୍ ଏମିତି କିଛି ଭୁଲ କରିପାରିବେ। ସେ କହୁଛି ଫେସିଂ ଆପଣ ସାଉଥ୍, କ'ଣ କହିଲେ ଫେସିଂ ଆପଣ କ'ଣ କରୁଛନ୍ତି ସାଉଥ୍, ଜମା ବି ଆମେ ନର୍ଥ ନେଇକି ସଲ୍ଭ କରିଦେବି ବିକଜ୍ ଲେଖା ହେଇଥିଲା ସାଉଥ୍ ବଟ୍ ନଟ୍ ନେସେସରି ଇନ୍ ଦ ସେମ୍ ଅର୍ଡର। ଓକେ, ଓନ୍ଲି ବି ଇଜ୍ ବିଟୁଇନ୍, ଆପଣଙ୍କ କାହା ଭିତରେ ବି ଜେ ବିଟୁଇନ୍ ଅଛି ଆଉ ଆପଣଙ୍କ ଏ ଆଉ ଇ ଭିତରେ ଅଛି, ତ ଆପଣଙ୍କ ଏମିତି ହେଇପାରିବ, ଆପଣଙ୍କର ଇଏ ଆପଣଙ୍କ ଇ ବନିଯିବ, ଆପଣ ଏ ବନିଯିବ, ଏଇଟା ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଜଣାଥିଲା। ଓକେ, ଏମିତି କଣ୍ଡିସନ ନହେଲେ ଆପଣ ଏମିତି କଣ୍ଡିସନ ବନିବ। ଓକେ, ସେ କହୁଛି ସି ଇଜ୍ ଇମିଡିଏଟ୍ ରାଇଟ୍ ଟୁ ଇ, ସରି ସି ଇଜ୍ ଆପଣଙ୍କର ଇମିଡିଏଟ୍ ରାଇଟ୍ ଟୁ ଇ। ଓକେ, ତାମାନେ ଇ ର ଇମିଡିଏଟ୍ ରାଇଟ୍ରେ ଆପଣ କିଏ ରହିବ, ସି ରହିବ, ଏତିକି ତ ଭାଇ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଜଣାଗଲା। ବଟ୍ ମନେ ରଖିବି ଆପଣ ସାଉଥ୍କୁ ଫେସ୍ କରୁଛି, ଓକେ କ'ଣ କହିଲି ସାଉଥ୍କୁ ଫେସ୍ କରୁଛି, ତ ଡାଇଗ୍ରାମ ଏମିତି ବନେଇବେନି, ଆପଣ ଏମିତି ବନେଇ ପାରିବେ ରାଇଟ୍ ଲେଫ୍ଟ ଯେଉଁ ଜାଣୁଛନ୍ତି, ବଟ୍ ମୁଁ ଡାଇଗ୍ରାମ କିଛି ଚେଞ୍ଜେସ୍ କରିବି, ଦେଖିକି ବୁଝିବା ପାଇଁ ଚେଷ୍ଟା କରିବେ, ଜମା ବି ଟେନସନ୍ ନେବେନି। ସେ କହୁଛି ସି ଇଜ୍ ଇମିଡିଏଟ୍ ରାଇଟ୍ ଅଫ୍ ଇ, ଯଦି ଇ ଏମିତି ଫେସ୍ କରୁଛି ତଳକୁ, ତାର ଇମିଡିଏଟ୍ ରାଇଟ୍ ମାନେ ଏଠି ଆସିବ, କାରଣ ଇଏ ତାର ଇର ଯଦି ଆପଣ ସାଉଥ୍କୁ ଫେସ୍ କରିବେ, ତ ଡାହାଣ ହାତଟା ଏମିତି ଆପଣଙ୍କର ବନିବ, ଇର ଏଇଟା ଆପଣ ରାଇଟ୍ ବନିଯିବ। କ'ଣ କହିଲି, ଆପଣ ଯଦି ସାଉଥ୍କୁ ଫେସ୍ କରୁଛନ୍ତି, ତ ରାଇଟ୍ ହ୍ୟାଣ୍ଡଟା କେମିତି ବନିବ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଜଣା ଅଛି, ତ ଇଏ ଆପଣ ରାଇଟ୍ରେ ବନିବ, ଇର ରାଇଟ୍ରେ ଆପଣ କ'ଣ ବଜିବ, ସି ବନିବ। ତ ଡେଫିନେଟ୍ ଆମେ କୋଶ୍ଚିନ୍କୁ ବର୍ତ୍ତମାନ ଏଲିମିନେଟ୍ କରିଦେବା, କ'ଣ କହିଲେ ଆପଣ ଏଇଟା କେବେ ବି ହେବନି, ବିକଜ୍ ଇ ଯଦି ଆପଣ ସାଉଥ୍କୁ ଫେସ୍ କରୁଛି, ତ ରାଇଟ୍ରେ କିଏ ବସିଆ ଥିଲା, ସି ବସିଆ ଥିଲା, ତ ଏଇ ଡାଇଗ୍ରାମ ଆପଣ କେବେ ବି ବନିବନି, ଓନ୍ଲି ଗୋଟେ ଡାଇଗ୍ରାମ ଥିବ ଯେଉଁଟାକି ଆପଣ ସି ଏଇଟ୍ ରହିବ, ଇର ରାଇଟ୍ରେ ସି, ତାମାନେ ଏଇଟାକୁ ସେ ଫଲୋ ଅପ୍ କରିଦେଲା, କ'ଣ କହିଲେ ଏଇଟାକୁ ଆପଣ ସେ ଫଲୋ ଅପ୍ କରିଦେଲା। ତାପରେ ସେ କହୁଛି ଡି ଇଜ୍ ଇମିଡିଏଟ୍ ଲ୍ୟାପଟପ୍ ଏ, କ'ଣ କହିଲେ ଡି ଇଜ୍ ଇମିଡିଏଟ୍ ଲ୍ୟାପଟପ୍ ଏ, ତାମାନେ ଏ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ଏଠି ଆପଣ ଏ ଅଛି, ଏର ଇମିଡିଏଟ୍ ଲେପ୍ଟ, ଆମେ ଜାଣିଛେ ଏଟା ତ ରାଇଟ୍ ବନିଯିବ, ତା ଲେଫ୍ଟ ଏଇଟା ବନିଯିବ, ତ ଆମେ ଲେଖିପାରିବା ଏଇଟା ଆପଣ ଡି ବସେଇଦେବ। ଦେଖନ୍ତୁ ପାଞ୍ଚଟାକ ସିଟିଂ ପୋଜିସନ୍ ପାଇଗଲେ, ବର୍ତ୍ତମାନ ବସେଇ ଦେଉଛି ସି ଆପଣଙ୍କର ହେଲା, ଇ ହେଲା, ତାପରେ ବି ହେଲା, ତାପରେ ଏ ହେଲା, ଡି। ଦେଖନ୍ତୁ ଏର ଇମିଡିଏଟ୍ ଲେଫ୍ଟ, ଇଏ ଆପଣ ତା ରାଇଟ୍ ସାଇଡ୍ ବନିବ, ଇଏ ଆପଣ ତାର ମନେ ରଖିବେ ଲେଫ୍ଟ ସାଇଡ୍ ବନିବ, ତ ଆମେ ଦେଖିଲେ ଲେଖିପାରିବା ଏର ଆପଣ ଲେଫ୍ଟରେ କିଏ ବସିବ, ଡି ବସିବ, ଯେଉଁଟାକି ଏକ୍ଜାକ୍ଟଲି ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର ରହିବ, ସମସ୍ତେ ପିକ୍ କରିସାରିବେନି। ବର୍ତ୍ତମାନ କୋଶ୍ଚିନ୍ ଆନ୍ସର ଦେବା ପାଇଁ ଚେଷ୍ଟା କରନ୍ତୁ, ସେ କହୁଛି ଅନ୍ ହୁଇଜ୍ କେଉଁଟା ଇନଫର୍ମେସନ ଆପଣ ଟ୍ରୁ ରହିବ, ବି ଇଜ୍ ଟୁ ଦ ଲେପ୍ଟପ୍ ଏ, ଦେଖିବା ବି ଇଜ୍ ଟୁ ଦ ଲେପ୍ଟପ୍ ଏ, ବି ଇଜ୍ ଟୁ ଦ ଲେପ୍ଟପ୍ ଏ। ଓକେ, ଏ ର ରାଇଟ୍ରେ ଇଏ ଲେଫ୍ଟରେ ଆପଣଙ୍କର ଅଛି, ସରି ବି ର ରାଇଟ୍ ଇଏ ଲେଫ୍ଟ, ତ କୋଶ୍ଚିନ୍ ଆଉ ଥରେ ପଢ଼ ସେ କହୁଛି ବି ଇଜ୍ ଟୁ ଦ ଲେପ୍ଟପ୍ ଏ। ଓକେ, ଏ ର ଲେଫ୍ଟରେ ସେ କହୁଛି ବି, କ'ଣ କହିଲେ ଏ ର ଲେଫ୍ଟରେ ବି, ଯେଉଁଟାକି ଟୋଟାଲି ଏ ର ରାଇଟ୍ରେ ଆପଣ ବି ରହିବ, ଯେଉଁଟାକି ଫାର୍ଷ୍ଟ କଣ୍ଡିସନ ଭୁଲ ହେଇଗଲା। ସେକେଣ୍ଡ କହୁଛି ଡି ଇଜ୍ ଟୁ ଦ ଥାର୍ଡ ଲେପ୍ଟପ୍ ଇ, ଓକେ ଡି ଇଜ୍ ଟୁ ଦ ଥାର୍ଡ ଲେପ୍ଟପ୍ ଇ, ତାମାନେ ଆମେ ଡେଫିନେଟଲି ଡି ର ଥାର୍ଡ ଲେଫ୍ଟରେ ଆପଣ କ'ଣ କହୁଛନ୍ତି, ଆପଣ ସରି ଇ ର ଥାର୍ଡ ଲେଫ୍ଟରେ ଆପଣଙ୍କ ଫାର୍ଷ୍ଟ ସେକେଣ୍ଡ ଥାର୍ଡ ଆପଣ ଡି ପାଇବା କଥା ପାଇବେ, ଯେଉଁଟାକି ଆପଣ ପୁରା ଟ୍ରୁ କଣ୍ଡିସନ ଥିଲା, ଡି ଇଜ୍ ଟୁ ଦ ଥାର୍ଡ ଲେପ୍ଟପ୍ ଇ, ଇର ଥାର୍ଡ ଲେପ୍ଟରେ ଆମେ ଡି ରହିବ, ଯେଉଁଟାକି ଆମ ପୁରା କଣ୍ଡିସନ ଟ୍ରୁ ଥିଲା, ତ ସମସ୍ତ ଅପ୍ସନ୍ ବିକୁ ଚୁଜ୍ କରି ଦେଇକି ପଳେଇଥିବ। ଦେଖନ୍ତୁ ଆପଣ ଯେଉଁ ରହିଲା ସିଟିଂ ଆରେଞ୍ଜମେଣ୍ଟ ଯେଉଁ କୋଶ୍ଚିନ୍ ଉଠେ, ଆର ପାଞ୍ଚ ପାଞ୍ଚଟା ଅପ୍ସନ୍ ବି ବନିପାରେ, କହିଲି ପାଞ୍ଚଟା ଅପ୍ସନ୍ ବନିପାରେ, ତିନିଟା ଅପ୍ସନ୍ ବନିପାରେ, ତ କୋଶ୍ଚିନ୍ କିଛି ବନିପାରେ, ମୁଁ ଏଠି ଗୋଟେ ଗୋଟେ କୋଶ୍ଚିନ୍ ନେଇକି ସଲ୍ଭ କରୁଛି, ଆପଣ ସେଥିରେ ଏକ୍ଜାମ୍ରେ ଆପଣ ହୋପ୍ସ ଆପଣ ଦୁଇଟା କି ତିନିଟା ଆପଣ କୋଶ୍ଚିନ୍ ଡାଇରେକ୍ଟଲି ପାଇବେ, ବିକଜ୍ ଗୋଟେ ଗୋଟେ କୋଶ୍ଚିନ୍ ସିଟିଂ ଆରେଞ୍ଜମେଣ୍ଟ ସଲ୍ଭ କରିବା ପାଇଁ ଆମକୁ ଦୁଇ ତିନି ମିନିଟ୍ ବି ଲାଗିପାରେ। ଓକେ, ହୋପ୍ସ ତିନି ନମ୍ବର କୋଶ୍ଚିନ୍ ଉଠେ, ନେକ୍ସଟ ଚାରି ନମ୍ବର କୋଶ୍ଚିନ୍ ସଲ୍ଭ କରିବା ପାଇଁ ଚେଷ୍ଟା କରନ୍ତୁ, ଟ୍ରାଏ କଲି। ଇଏ ଆପଣ କଣ୍ଡିସନ ବେସ୍ କୋଶ୍ଚିନ୍ ହେଲା, କଣ୍ଡିସନ ଚାରିଟା ମେନ୍ସନ୍ କରିଛି, ସେ କହୁଛି ଆପଣ ଛଅ ଜଣ ଅଛନ୍ତି, ଏବିସିଡି, ଓକେ ତିନି ଛଅ, ସରି ସାତ ଜଣ ଅଛନ୍ତି, ମୁଁ ସାତ ଜଣ ନେଇଯାଉଛି, ଆର ୱାନ୍ ଟୁ ଥ୍ରୀ, ଆପଣ ଫୋର୍ ହେଇଗଲା, ଆପଣ ଫାଇଭ୍ ହେଇଗଲା, ଇଏ ଆପଣ ସିକ୍ସ ହେଇଗଲା, ଇଏ ଆପଣ ସେଭେନ୍ ହେଇଗଲା। ସେମିତି ଭାଇ ମୁଁ ଦୁଇଟା କଣ୍ଡିସନ ନେଇକି ଯାଉଛି, ବିକଜ୍ କିଛି ଆର କହି ହେବନି, କଣ୍ଡିସନ ଯଦି ଦୁଇଟା ପଡ଼ିଲା ଏକ୍ଜାମ୍ରେ ଭାଇ ଟିକେ ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି ସଲ୍ଭ କରିବେ, କାରଣ ଲେଟ୍ କଲେ ଆପଣ ଟାଇମ୍ ବି ୱେଷ୍ଟ ହେଇଯିବ। ମନେ ରଖିବେ ଗୋଟେ କଣ୍ଡିସନ ଭୁଲ ହେଉଛି, ଟୋଟାଲ ପେପର ହିଁ ବର୍ବାଦ ହେଇଯିବ, ଯେଉଁମାନେ ବ୍ୟାଙ୍କିଂ ଏକ୍ଜାମ୍ ଦେଉଛନ୍ତି। ଆପଣ ଜାଣିଥିବା ସିଟିଂ ଆରେଞ୍ଜମେଣ୍ଟ ପଜଲେ ହିଁ ଆପଣ ସିଲେକ୍ସନ ହେଇଯାଏ, ବିକଜ୍ ଯଦି ଗୋଟେ ସିଟିଂ ଆରେଞ୍ଜମେଣ୍ଟ ଭୁଲ ହେଇଗଲା, ଟୋଟାଲ ପାଞ୍ଚ ମାର୍କ ଗଲା ୟାର, ସମସ୍ତେ ବୁଝିପାରୁଛେ, ତ ଏଇ ଜିନିଷକୁ ସିରିୟସ୍ଲି ସଲ୍ଭ କରିବେ, ଯେଉଁକି ଲାଇଟ୍ରେ ସଲ୍ଭ କରିବେନି, କଣ୍ଡିସନ ମିସ୍ କରିବେନି। ମୋ ଦ୍ୱାରା ଯଦି କୌଣସି କଣ୍ଡିସନ ମିସ୍ ହେଉଛି ମୋତେ କହିଦେବେ କମେଣ୍ଟରେ, ବଟ୍ ହୋପ୍ସ ମୁଁ ଚେଷ୍ଟା କରିବି କଣ୍ଡିସନ ମୋ ଦ୍ୱାରା କିଛି ନ ମିସ୍। ଓକେ, ସେ କହୁଛି ଏଫ୍ ଇଜ୍ ଇମିଡିଏଟ୍ ରାଇଟ୍ ଅଫ୍ ଇ, ତାମାନେ ଇ ର ଇମିଡିଏଟ୍ ରାଇଟ୍ରେ ଆପଣ ଏଫ୍ ବସିବୁ, ଇଏ ଆପଣ କଣ୍ଡିସନ ୱାନ୍ ବନ୍ଧ। ଓକେ, ସେକେଣ୍ଡ କଣ୍ଡିସନ କହୁଛି ଇମିଡିଏଟ୍ ରାଇଟ୍, ଓକେ ଇମିଡିଏଟ୍ ରାଇଟ୍ ଲେଖିଦେବେ। ଓକେ, ଇ ଇଜ୍ ଫୋର୍ ଟୁ ଦ ରାଇଟ୍ ଅଫ୍ ଜି, ତାମାନେ ଜିରୋ ଫୋର୍ଥ ରାଇଟ୍ରେ ଆପଣ ଜିରୋ ଫାର୍ଷ୍ଟ ସେକେଣ୍ଡ ଥାର୍ଡ ଫୋର୍ଥ ଥାର୍ଡ ରାଇଟ୍ କିଏ ବସିବ ଆପଣଙ୍କର, ଇ ବସିବ ଆପଣ, ଏଇଟା ତ ଏହା ସମସ୍ତେ ବୁଝିଗଲେ। ଏପଟେ ସେକେଣ୍ଡ କଣ୍ଡିସନ ମନେ ରଖିବେ, ଆଉ ଗୋଟେ କଣ୍ଡିସନ ମୁଁ ଏଠି ଯୋଡ଼ି ଦେଉଛି, ଆପଣ ଏଫ୍ ଏଠି ଏକ୍ଜାକ୍ଟଲି ଆସିଗଲା, କ'ଣ କହିଲେ ଏଫ୍ ଏଠି ଏକ୍ଜାକ୍ଟଲି ଆସିଲା, ତ ଏଇ କଣ୍ଡିସନ ମୁଁ କାଟି ଦେଉଛି, କାରଣ ଇର ଇମିଡିଏଟ୍ ରାଇଟ୍ ଆପଣ ଏଫ୍ ବସିବ ଏଇଟା ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଜଣାଥିବ। ଓକେ, ସେ କହୁଛି ସି ଇଜ୍ ଦ ଇ ଇଜ୍ ଦ ନେବର ଅଫ୍ କାହାର, ଆପଣ ବି ଆଉ ଡିର। ଓକେ, ତ ଆମେ କହିପାରିବା ସି ଜି ଆପଣଙ୍କ ବି ଆଉ ଡିର ଆପଣ ନେଭରିଅର ରହୁଛି, ଏଇଟା ଗୋଟେ କଣ୍ଡିସନ ବନିଗଲା। ତିନି ନମ୍ବର କଣ୍ଡିସନ ହେଲା ପର୍ସନ ହୁ ସିଟିଂ ଥାର୍ଡ ଟୁ ଦ ଲ୍ୟାପଟପ୍ ଡି। ଓକେ, ପର୍ସନ ହୁ ଇଜ୍ ଥାର୍ଡ ଟୁ ଦ ଲ୍ୟାପଟପ୍ ଡି, ଡିର ଥାର୍ଡ ଲ୍ୟାପଟପ୍ ଯାଉଛି ସେ ୱାନ୍ ଏଣ୍ଡ, ତ ଡେଫିନେଟ୍ ଆମେ ଡି କହିପାରିବା, ଡିର ଫାର୍ଷ୍ଟ ସେକେଣ୍ଡ ଡି ଏଠି ଡେଫିନେଟ୍ ବସିବ, ଡିର ଫାର୍ଷ୍ଟ ସେକେଣ୍ଡ ଥାର୍ଡ ଆପଣ ଦେଖିପାରିବେ ଇଏ ଗୋଟେ ୱାନ୍ ଅଫ୍ ଦ ଏଣ୍ଡରେ ବସି, ଆଉ କହିବେନି ଯେ ସାର୍ ଆଉ ଗୋଟେ ବସିଦେ, ଏଠି ଆମେ ଡିକୁ ଫିକ୍ସ ବସେଇ ପାରିବା, ଏଇଟା ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଜଣାଥିବ, ବିକଜ୍ ଡିର ଥାର୍ଡ ଲ୍ୟାପଟପ୍ରେ ଯିଏ ବସି ସେ ଏଣ୍ଡ ପୋଜିସନ ନେଉଛି, କ'ଣ କହିଲେ ଡିର ଥାର୍ଡ ଲ୍ୟାପଟପ୍ରେ ଯିଏ ବସିଛି ସେ ଏଣ୍ଡ ପୋଜିସନ ନେଉଛି। ଓକେ, ଏତିକି ତ ଜଣା ପଡ଼ିଗଲା। ଓକେ, ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ ଆରେଞ୍ଜ କରିବା ପାଇଁ ଯିବା ବି ସିକୁ ଆରେଞ୍ଜ କରିବା, କ'ଣ କହିଲେ ଆପଣ ଯଦି ଡି ଏଠି ବସେଇଦେଲେ, ତ
बी सी को आम एक्जाक्टली आरेंज कर बर्तन ये सी बी गोटे कंडीशन नहीं जाऊँच आ गए सेकंड कंडीशन ये आम नहीं जाए डी आप सी बी बनीगला कौन कहे सी बी बनीगला भाई इतनी तो समस्त पुट आउट कर सारे ये आपको इंडिपेंडेंट करदा बाकी ये पुट करदे डायरेक्टली आंसर पाइबा जोटा कि पुट कर बर्तन जी जी रोके मुझे डेफिनेटली जी को ये पुट करी जी रो आप देखते तीन टाइम गैप वन टू थ्री तीन टाइम गैप कौन आसठी आसो आ गए एफ ये आसो जोटा कि आप हबार कौन चान्सेस ना भाई कौटी आम जब एट को जी को बसूचे आम तीन टा गैप केवी आप इ आउ एफ को पुट कर पारे ना जोटा कि टोटाली हो पार्बे जब जी एट भी बसुचे तथा आम पुट कर पारे ना जब जी एट बसुचे तथा आम पुट कर पारे ना तो गोटे आंसर आप बनता है गोटे ऑप्शन समस्ते सल्व कर देखिए इजी क्वेश्चन था और समस्त बुझी पारे देखिए सी कहे आप क्वेश्चन आउ कौन बंचगला कि आप ए बंचगला तो आम ए को ये लिखीद सरगला तो सात जन पोजिशन बर्तन फिक्स होगा जो कौन क्वेश्चन पड़ी डेफिनेटली आम करके पलि आसा सी कहे हुआ हु आर टू द लैपटॉप सी ओके लैपटॉप सी तेज सी रेफ्ट किए रही है सी रेफ्ट मन रखे बी आप अच्छी ना जी हो पार्बे कौन कहे बी आउ जी हो पार्बे तो ऑप्शन आप मन रखे आप सी आउ सी राइट आंसर रही है जो मैंने चूज करते बहुत बढ़िया कथा इजी थी ना टिपिकल जमा भी नुह आप आराम से सल्व करते जब बुझी पारे वीडियो को आउ थे गो थ्रू करके सल्व करने चेस्टा करते जी ओके सात जन फ्रेंड अच्छे एक क्वेश्चन को दायक सल्व करने चेस्टा करूँ ट्राए कले बहुत बढ़िया कथा सी कहे सेवेन फ्रेड सीट इन ए रो मन रखिए बेले बेले आपको सीट अरेंजमेंट नंबर ऑफ पर्सन भी मेंशन नथिबो आपको सॉल्व करने पड़ो यह क्वेश्चन आप ऑलरेडी यार किसी प्रैक्टिस करते हैं दरकार मुझे चेस्टा करी टेलीग्राम बैच जो मैंने पिला अच्छे किसी क्वेश्चन प्रोवाइड करेंगे आ जो मैंने टेलीग्राम बैच ना दया करके गूगल सर्च करके बहुत बड़े क्वेश्चन आप फाइंड आउट करेंगे ओके से कहे सेवेन फ्रेंड्स ओके सीट आप रो रे करते ओके नहीं जी यार वन होगा टू होगा थ्री होगा फोर होगा फाइव होगा सिक्स होगा सेवेन आई थिंक समस्त नॉर्थ को फेस करते हैं ओके एथे मेंशन ही नहीं कुआडे फेस करते हैं डेफिनेटली नॉर्थ को लेकर पड़ेगा आउ गोटे यार पॉसिबिलिटी केस नहीं जाऊँगी काली तार काम दब आ मन रखे मुझे पूरा नेम को लिखी नेम शॉर्टकट लिखी बिकॉज नेम लिखे लेंथी होगी ओके सी कहे ज्योति इज टू द इमीडिएट राइट ऑफ प्रिया ओके ज्योति जी अच्छी ओके ज्योति जी अच्छी इमीडिएट राइट ऑफ प्रिया प्रिया प्रियार इमीडिएट राइट आप ज्योति अच्छी फास्ट कंडीशन दूसरी ओके निश्चय ओके एंड टू द इमीडिएट लेफ्ट ऑफ त्रिशा ओके तमाम ज्योति जी इमीडिएट लेफ्ट ऑफ कहार त्रिशा तो डेफिनेटली त्रिशा रही है तार इमीडिएट लेफ्ट ज्योति तो डेफिनेटली हमें पी जे टी पूरा सीरियल बसिया कथा बस सरगला इतनी सी कहे आदित्य के आदित्य इज द इमीडिएट राइट ऑफ अक्षय तो मैंने अक्षय इमीडिएट राइट आप किए बस आदित्य बस तो मुझे लिखि दूसरी ए डी आई लिखि दूसरी बिकज दुटा ए लिखे आप बुझी पारे ना तो आप इमीडिएट राइट आप सेकंड कंडीशन होगा सेकंड कंडीशन देखिए पड़ते ओके जे होगा सी कहे आदित्य एंड प्रिया हाव वन पर्सन बिटवीन देम ओके लिखिद ये हमें लिखिद आदित्य ए डी आई लिखिद मैं लिखे प्रिया कौन कहे प्रिया पी की लिखिदेवी प्रिया भितर किए जन जड़े बस ठीक अच्छे थर्ड कंडीशन आप बनीगला ए कंडीशन को हमें पुट करने बट धीरे धीरे हमें क्वेश्चन को सॉल्व कर पार्बा सी कहे त्रिशा एंड दीक्षा ओके हाफ टू पीपल बिटवीन ओके त्रिशा मैंने टी लिखिदी आ मन रखिए दीक्षा मैंने मुझे दी लिखुची आप डी लिखुची मत रिलेवेंट हम इजी हम सॉल्व करेंगे आप अनुसार लिखिपारे सी कहे भितर दु जन बस ओके अनिका एंड प्रिया हाविंग टू पर्सन तो मैंने पुणी अनिका आसा अनिका मैंने ए एन आई के मुझे लिखी अदर बिकज ऑलरेडी ए को पिक कर अनिका ओके ए एन आई के ए अनिका आउ आप क्या प्रिया भितर कि जन बस दु जन बस देखते यार के कंडीशन मो पाखे बनी गला बट कंडीशन किए आराम से पुट करवा टेनसन नहीं यार जितनी पार्बा पुट करवा सब क्वेश्चन आप बनी ओके तो फास्ट पुट करवा प्रिया ओके प्रिया आदित्य भितर कितने गैप अच्छे गोटे गैप अच्छे तो मुझे ये कंडीशन को पुट करी कौन कहे यही कंडीशन को पुट करी मन रखे प्रियार लेफ्ट किए आसो आदित्य कनफर्म आसा कथ आसो बिकज रईट आप प्रियार जब आप चेक करेंगे प्रिया और आदित्य भितर आप गोटे गैप अच्छे तो देखो यार ये आपकी भी आप आदित्य आसपार नहीं ये समस्त जना पड़ेगा तो मुझे बर्तन किसी जिस लिखुच या तले लिखुच समस्त बुझीपारे ये प्रिया रहा ये आप रहा जे रहा जे मैंने आपको ज्योति रहा ये आपको त्रिशा रहा ये तो पूरा सीरीयली बसिवे समस्त जाना था ओके तो आदित्य आसी पारे आदित्य आप कौटी आसो ये गोटे गैप छाड़ी एटी गोटे छाड़ी आप आदित्य आसो एतिक तो भाई समस्त जना पड़े गला ओके तो मैंने यही कंडीशन को मुझे काटिदेवी कौन कहे यही कंडीशन काटिदेवी तपर आदित्य पाखे किए बस यार आप किए बस आप ए गोटे किए थे अक्षय बस तो बर्तन मुझे पुट कर ओके अक्षय रईट तमें अक्षय ये डेफिनेटली बसगला बिकज आप देखते यही कंडीशन पुट करवा अक्षय रईट आप आदित्य बस तुम डेफिनेटली आम आपको पुट कर तो मुझे यहाँ को भी एलिमिनेट कली या कम भी मो द्वारा सरीगला तीन टाक कम सरी जाए सबुतक मुझे पुट कर जो आप नर्थ फेसिंग जो डायग्राम दुटाक बनईली तार रिक्वयरमेंट भी मतलब एपर्तंत पड़ी ठीक अच्छे बहुत बढ़िया कथ ये काम सरगला सी कहे त्रिशा दुटा गैप छाड़ी दीक्षा बसिया कथ बस जदि मुझे त्रिशा ये अच्छी दीक्षा को बसईबी दुटा गैप छाड़ी आप जी बसा जी टोटाली भूल जाओ बिकज आप कितने जन के जो बसार अच्छी डायग्राम सात जन बसार अच्छे तो अलरेडी यार जब ये पुट आउट करी तो आप कितने तीन छः तीन नौ जन हो पसबल ना आप दीक्षा ओनली ये आसपार मो कथा समस्ते बुझी सारे मुझे कौन जिन आपको कह चाहती ये सरगला अंकिता सरी अनिका आप प्रिया भितर दुटा गैप रहा तो आम प्रिया ये अच्छे डेफिनेटली आम दुटा गैप नहीं आप कौन बसई देखा कहको अनिका ए एन आई के ए समस्त यार बुझीगले आदि बुझी पार ना दयाकर आउ थे यार भिडियो को देखी दिखाँ काम दब ये आप रहा किए रहा
अक्षय रहा ये आप आदिति रहा ये आप दीक्षा रहा ये आप प्रिया रहा ये आप ज्योति रहा ये आप त्रिशा रहा ये आप अनिका रहा होप्स सब तक कंडीशन मोर सैटिस्फाई कर सारा एवं बर्तन कौन से क्वेश्चन आसने सब तक पिक करके पढ़ी ओके बर्तन क्वेश्चन को क्वेश्चन आप सेट फोर्थ टू द राइट ऑफ आदित्य ओके तो आदित्य फोर्थ राइट आदित्य आप फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ तो आप त्रिशा राइट आंसर बनो जो मैंने त्रिशा पिक करते बहुत बढ़िया कथा ऑप्शन आप राइट आंसर रहा समस्त बुझीगले ना समस्त कॉन्सेप्ट क्लियर कर देते नेक्स्ट क्वेश्चन दिया लिनियर लिनियर आप अरेंजमेंट बहुत बड़े कराइए ना जहाँ आप कॉन्सेप्ट क्लियर रहा है क्वेश्चन को सॉल्व करने चेस्ट करूँगा ट्राई कले सीखे 6% ओके 6% मुझे नहीं होगा आप नर्थ फेस कर डेफिनेटली फेसिंग फेसिंग टुवर्ड्स नर्थ ओके 1 2 3 ओके 4 5 6 साउथ भी सेमती करेंगे बेले बेले आप कौन करेंगे ये जो नर्थ गिभेन भी नए नर्थ नहीं जाए बेले बेले आप किसी पर्सन नर्थ को फेस करते किसी पर्सन साउथ को फेस करते लिनियर आज में तार भी यार भाई बनी पारे से आडवांस लेवल क्वेश्चन से ओके नॉट नेसेसरी सेम ऑर्डर थ्री ऑफ देम ओके पर्सन बिटवीन का भितर पी ओ एम भितर पी आप तीन टा गैप छाड़ी आप किए बनुच्च एम बनुच्च ये आप फास्ट कंडीशन खूब सो समस्त डायग्राम बनई देते हैं सी कौन पी इज नॉट एनी ऑफ द एंड तमें पी कौन से एंड रे तो मुझे काम कर पॉसिबिलिटी मतलब लगे तो मुझे आउ गए डायग्राम बनई देती बेटर हम इजी हम आउ आक्यूरेसी यार बनकर रही है ओके सी कौन पी कौन से एंड्रे बनवे जो मैंने अलरेडी यार सेटिंग अरेंजमेंट बहुत सॉल्व करते किसी दरकार नहीं से रीड करके डायरेक्ट एनकाउंटर करके पढ़े ओके सी कौन देर आर थ्री पीपल का भितर एल आउ क्यू भितर एल तीन टाइप सैड आप क्यू बस ए डायग्राम भी आप पोजिशन एल एट रही पारे ना क्यू रही पारे मुझे डबल डिरेक्शन सैन दे दूँ मैक्सीम लगे सर आप पी लेफ्ट कौन पर बसइले आउ एम रईट कौन पर भाई एमती मुझे बसई नहीं यार लेफ्ट रईट चेंज हो पारे से किसी प्रोब्लेम नहीं ओके देखो यार नेक्स्ट ओके एन इज टू द लैपटॉप आर ओके कौन कहे एन इज टू द लैपटॉप आर ओके तो आर रेफ्ट किए बस कौन कहे आर रेफ्ट आपन बस गोटे कंडीशन मन रखिए आप लेफ्ट बस थर्ड कंडीशन आपको मार्क कर दिया सी कहते एल इज आर्ट वन अफ द एंड सरी गला कथ एल को बर्तन पुट करदे एल गोटे एंड रे बसई दे गोटे एंड रे बसई देखिए क्वेश्चन को धड़ाधड़ आम सल्व करता सी कहते एम इज टू द रईट रईट टू द रईट अफ पी तो मैंने पी रईट आप किए आस एम आसो एति तो समस्त जना पड़गला तो आप इमिडियट नो रईट्रे आसो ये जना पड़ा तो आम नेक्स्ट जा बुझाप चेस्टा करवा क्वेश्चन को कमी डिल आउट करवा तो ये एल पड़े आसला एल पड़े आसला तो समस्त भी सर्ट आउट करने चेस्ट करते आपको जब पुट करवा तो आप ये फिक्स कंडीशन मर सला कौन कहीं जब पी रईट्रे एम आस तो आम पी रईट्रे एम को बसई पड़ा पी चार्टा सरी तीन टाइप छाड़ी एम तो डेफिनेट मुझे बसई दे पी आपटा गैप छाड़ी आम एम ये बसई देव तरह पी तीन सरी पी तो कभी एंड्रे आसमें ये कंडीशन पूरा सरीगला ऊपर कंडीशन फॉलो करगला आंसर होगा कितने इजी थी ना जल्दी जल्दी आप सर्ट आउट करेंगे पी एंड्रे बसई पार्टी यार सरीगला कथ तुम ये ऑप्शन को एलिमेंट कर दा पी एटी बस लिया तीन टाइप छाड़ी एम ये थोड़ा आसपार जोटा कि आसपार जोटा कि एल अकुपाई कर नहीं ओके एट लेफ्ट्रे एल रहा पी रहा मन कहे एल आउ तीन गैप छाड़ी क्यू रही है एल एक दो तीन चार गैप गैप छाड़ी आप क्यू रहा ओके पी रईट्रे एम एट समस्त जनाता एल आर लेफ्ट्रे एन रही है तो ये आर लिखीद आर लेफ्ट आप एन रही है खूब सो डायग्राम समस्त सर्ट आउट कर सारे इजी थी यार आर्ट इजी तो एक्जाम आसवन बिकज ये पूरा इजी रही है क्वेश्चन से कौन कौन हाउ मेनी पर्सन सिटिंग लेफ्ट ऑफ एन एन रेफ्ट कई जन बस दु जन बस रईट आंसर रही है ओके डेफिनेट ऑप्शन डी रईट आंसर रही है समस्त चूज कर सारे नेक्स्ट जा नेक्स्ट क्वेश्चन अच्छे ओके 7% से कहते ओके सिटिंग अरेंजमेंट रोचे ये क्वेश्चन आंसर देखा चेस्ट करते हैं लेंदे ना यार आराम से डील करें सी कहते सात जन अच्छे एक आप दुई ओके तीन चार पाँच छः सात सब मैक्सिमम क्वेश्चन मुझे नर्थ नहीं करती इजी हम क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे ना आप साउथ भी करेंगे किसी प्रॉब्लम नहीं ओके तब से कहते हैं सात जन अच्छे ओके फेसिंग टुवर्ड्स नॉर्थ नॉर्थ इज सेम ऑर्डर ओके ओनली थ्री पीपल सीट बिटवीन एफ आउ ए तो मैंने एफ आउ ए भितर कई जन बस मैंने सॉर्ट आउट करता एफ तीन टा गैप छाड़ी आप किए बस एफ आउ ए भितर तीन जन बस ओके बहुत बढ़िया कथ से कहते हैं नाइदर एफ आउ ए सीट आट द एक्सट्रीमली एंड तो मैंने गोटे काम करवा एफ ए आउ एफ आउ एटी आसपारे आठ मुझे कहीदे एफ आउ एटी भी आसपारे ना ये आप निजी यार पेपर में लिखी दिखुं बेस्ट रही है ओके नेक्स्ट नाइदर एफ एक्सट्रीम एंड ओके ओनली 2% सीट बिटवीन ए आउ जी तो मैंने ए आपर जी भितर कई जन बस दु जन बस ये तो ये भी धरा पड़ेगा दुई नंबर होगा ओके तो गोटे ट्राए करवा काले ऊपर कंडीशन आप पड़ज कि एक एफ आउ तीन टा गैप ओके ऊपर कंडीशन डायरेक्ट पकोची काले यार मो द्वारा सॉल्व हो तले आउ गए डायग्राम नहीं जाए देखिए आप गए काम करेंगे आउ गए डायग्राम नहीं तो ये गोटे काम करेंगे मुझे आप एफ इटी बसूँ तीन टा गैप छाड़ी आप एफ इटी ए बस बिकज दुटा का एक्सट्रीम एंड रे बस तो मुझे चेंज करदेवे ये आप ए रखी पॉसिबिलिटी केस नहीं कि ए बस जहाँ आप क्लियर कट बुझीपारे ना मुझे डायरेक्टली कल कर पार्थे बट आप क्लियर कट बुझापी दुटा पॉसिबल केस नहीं जाऊँच देखिए कौटा एलिमिनेट हो दुटा गैप छाड़ी जी तो डेफिनेट ए जी एटी आसो ए दुटा गैप छाड़ी जी एटी आप जी आसगला यार ए कंडीशन सरला ए कंडीशन मुझे अलरेडी सारी आउ किसी बाकी ही ना ओके नेक्स्ट जा बुझाप चेस्ट कर नेक्स्ट आप कंडीशन कौन कौन ओके इज नॉट एन इमीडिएट नेबर ऑफ ए आउ एफ ओके सी कहते ए आउ एफ पाखे इ आसबोनी डायरेक्टली जानगली आप ये आसो बिकज आप इ ए पाखे आसबोनी
এটি আসবনি আউ ই তো এফ পাখে বি আসবনি তো সরিগেলা কথা তার মানে আপনার ই ইজ নট অ্যান ইমিডিয়েট নেবর অফ এ আউ এফ এটি আমি পুট করা গেলে তো ডেফিনেট আমি কইপার আপনার ই ওনলি পজিশন নব এইটা বিকজ আপনার ই এটি আসিপারবনি এ পাখে আসিপারবনি এটি বি আসিপারবনি আউ এফ পাখে মানে এটি বি আসিপারব না মো কথা সমস্ত এবার বুঝি পড়ছে নেক্সট হচ্ছে ই ইজ সিটিং থার্ড টু দ্য লেফট অফ বি বি র থার্ড লেফট আপনার কি রহব ই রহব তো বি কু ডেফিনেটলি এটি বসাইবি যা ফলে থার্ড লেফট দেখি পড়তে ই আপনার এটি বসিগলা সমস্ত বুঝিগলে সেটি আমি এটি বি কু বসাই দেবি বি র থার্ড লেফট আপনার ই বসিয়া কথা বসিব সমস্ত এই কন্ডিশন বি পুট আউট করেছিলেন ওকে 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 ঠিক আছে বি ইজ নট অ্যান ইমিডিয়েট নেবর অফ এ ওকে সরিগলা কথা এই কন্ডিশন আপনার ডেফিনেটলি এইটা কটিগলা কারণ বি র পাখে কি বসছি এ বসি যেটা কি আমি বসাইবার নাই তো ডেফিনেট আমি এই কন্ডিশন কু কাটি দেবা এই কন্ডিশন এক্সাক্টলি ঠিক চালিছে ওকে নেক্সট যা E is not an immediate neighbor of C. So, apnong E pakre ki asibone C eti asibone definitely E C ro gote position rahila last end re left end re. Hope so samaste diagram ko solve korithe easy thela na ya. Okay, but amne question ko jya ab ko banchi gala A B C okay D banchi cha ame D ko eti leki deba. Baki apnong kaam sob to ko sari gala pura diagram apnong samne re hoche 7 jon ka me arrange kor dile exam re 8 jon aspare 9 jon aspare 10 jon aspare kichhi bhi kon apnong dhire dhire question ko solve koribe condition ko miss koribe nahi ya. Next ja क्वेश्चन बुझे चेस्ट करेंगे क्वेश्चन से कहते हैं हु आर द इमीडिएट इमीडिएट नेबर ऑफ ए ए रो नेबर किए किए मन रखिए ए रो नेबर आपको सी आउ डी बनब तो समस्त आंसर दे पारे यार ऑप्शन आप राइट आंसर हम हो सो मो कथा समस्त बुझीगले ना समस्त आंसर दे पारे नेक्स जा बताने ये गोटे आपको सीटिंग अरेंज हो लिनियर सीटिंग अरेंज आपको थोड़े सल्व कर दिखे देखिए कितने पिछले सल्व कर पार्टी यार ट्राई कले बहुत बढ़िया देखो मुझे मैक्सिमम क्वेश्चन प्राक्ट करो यार प्राक्ट कले ही क्वेश्चन बनी पार आउ गए कथा कहते हैं आप किए मिछ कर ठकी दे पारे बहुत बड़े लोक अच्छे कहते हैं एति क्वेश्चन करो आप एक्जाम क्लीयर हो भाई सेमती जमा भी नुह यार आपन सीटिंग अरेजमेंट जो मैंने बैंकिंग को कि आप कौन से एक्जाम प्रिपेरेसन करते प्राक्ट करते थोड़ा पचारों यार दिन को 100, 200, 300, 400, 500 लिमिट न था यार क्वेश्चन जितने प्राक्ट करके सल्व करेंगे कौन से इंपोर्टेंट क्वेश्चन सेमती किसी ना हाँ कि जो आम लिखा बड़े इंपोर्टेंट क्वेश्चन आम लगे ये क्वेश्चन आपने एक्जाम में चांसेस बने बट एम से बनबार कौन से 100% डेफिनेट थी आप बहुत गुड़ी क्वेश्चन प्राक्ट करेंगे एक्जाम में कौटू भी क्वेश्चन आप इजिलियर करके पड़े आसेंगे ओके एमती आर बहुत पिला था ये जो सीटिंग अरेजमेंट दि वर्ष प्राक्ट करें तथा एक्जाम में बैचान्स बोले जे बिकज से गोटे कंडीशन मिस करके पलिया ओके से कहते हैं सेवेन फ्रेंड आप अच्छे तो सात जन बसई दूसरी वन आप टू होगा थ्री होगा फोर होगा फाइव होगा सिक्स होगा सात जन होगा ओके स्ट्रेट लाइन को फेसिंग नॉट नॉर्थ को फेस करते नेसेसरी ना समस्त सेम ऑर्डर रही है ओके से कहते यू स्टैंड सेकेंड सेकेंड लेफ्ट ओके एंड ऑफ द लाइन तो सेकेंड एंड तो देखो यू स्टैंड सेकेंड लेफ्ट ओके लेफ्ट और सेकेंड रे से कहते एंड ऑफ द लाइन तो मैंने फास्ट फास्ट लेफ्ट या सेकेंड लेफ्ट आप यू बस मोटे काम कर आउ गए पसबल केस नौ काले यार दरकार पड़ पे कहीं अजथा रिक्स नबार कौन चांसेस बनुनी ओके ये यू बसई दिए ओके ओनली 2% सीट बिटवीन यू आउ टी ओके यू दुटा गैप छाड़े टीए तो समस्त यहाँ को आराम से यार बसई देते समस्त यार आरेंज करदे ना ये नेक्स्ट जा ओनली 1% सीट बिटवीन पी आउ आर कौन कहते पी आउ आर भितर आप कितने जन बस गोटे लोक बस तो ठीक अच्छे कंडीशन था मो पाखे से बस कहते बी स्टैंड थर्ड टू द लेफ्ट ऑफ आर आर थर्ड लेफ्ट आप बस फास्ट सेकेंड थर्ड लेफ्ट आप बस भी बसिया कथ बस ये गोटे कंडीशन बनीगला ओके नाइदर आर आउ यू आर इमिडियट नंबर ऑफ एस ओके तो सी कहते आप आर आउ यू एस एस पाखापाखि आर आउ यू नाटा गोटे आप थर्ड कंडीशन बनीगला समस्त ये बुझे बर्तन मुझे क्वेश्चन को पुट आउट करें देखिए कौटा गोटे आप पुट आउट हो पार फास्ट कथा मुझे पुट आउट करी देखा यहाँ ये क्वेश्चन में बनुचे ना मो द्वारा जब कंडीशन किसी मिस है नाको मुझे पुट कले क्वेश्चन सर बनी पारे ओके सी कहते हैं ओके जब मुझे भी को पुट कर दुटा गैप छाड़ी आप आर को पुट करने पड़ो एति समस्त बुझे आउ आर आउ पी भितर गोटे गैप रही है तो मुझे आर गोटे गैप छाड़ी पी एट कंडीशन को आपको मुझे पिक करने जाऊँ आउ गए कथा कहूँ जब मुझे भी को पिक कर दुटा गैप छाड़ी आप क्या आर को पुट करने पड़ो ओके आर को देखिए समस्त पुट कर देते आउ गए कथ मैसेम लगे सर ये भी आउ आर को पुट कले यहाँ के पसबल नुह बिकज आर आउ आप पी भितर गोटे गैप बनब जो एक ए डायग्राम आपे ना समस्त बुझे आर ये अपने पी को पुट करेंगे ये अपने आर पी को पुट आम पुट तो सब तक करदे मैंने भी आर ये सरगला आर आउ यू पाखे एस बस ना ये गोटे कंडीशन था जोटा कि आपर कंडीशन पूरा एलिमिनेट होती बिकज आमको एस आई दर आम एटी बसई पार ना एस एट बसई पार जोटा कि पसबल नुह आर आउ यू पाखे आप एस बस पारे सेकेंड कंडीशन समस्त यार पुट करदे ये आप एस बस एक्जाक्टली बिकज पी पाखे एस बसी पार तो आउ गए किए रिमेनिंग बचीगला आम पुट करदे आपर रहा पी क्यू ओके क्यू रहा आई थिंक क्यू को बसईदे आपड़ कंप्लीट डायग्राम बनीगला एमती आप कंडीशन को धीरे धीरे सर्ट आउट करेंगे सी कहे व्हाट इज द पोजीशन भी विथ रेस्पेक्ट टू यू ओके कहली भी विथ रेस्पेक्ट टू यू यू रो इमीडिएट लेफ्ट रे आपन के बसी भी बसी तो डेफिनेट आपन आंसर कम बनिबो ऑप्शन ए राइट आंसर रहबो होप सो यार मो कथा समस्त बुझी गेले ना एग्जाम रास्ता डेफिनेटली करके आसीबे जमा भी मिस करबे नै तो नेक्स्ट जो आबे बर्तन आमे सॉल्व करबा लीनियर इक्वेशन नंबर 2 जो आपन 2 पैरेलल लाइन जो थाय
पार्लान टू लाइन मैंने ये गोटे लाइन बनने ये गोटे लाइन बनो ये आप कौन रही है साउथ को फेस करेंगे ऊपर वाला और तल वाला जो रही है सब नॉर्थ को फेस करेंगे ये आपको पार्ला लाइन को कहते ओके देख पाते फास्ट एंड सेकंड लाइन दिखाई मिलती पार्ला लाइन बनती ये क्वेश्चन एक्जाम बने यार ये क्वेश्चन को कमी सल्व करेंगे आप जस्ट नर्माली आपको हिंट दूँ मन रखिए ये क्वेश्चन को सल्व करने आप कंडीशन को ठीक से पढ़े आउर किए बस तले किए बस आपको पढ़ाई पड़े बेले बेले आपको एमती क्वेश्चन पड़े ऊपर आउ तले किए बस जाना ना ओके ये क्वेश्चन पर जाना अच्छे देख पाते एबीसीडी पांच जन अच्छा जो फेस क्वेश्चन साउथ को मैंने एमती डायग्राम बन पा ये गोटे रहा ये दुटा रहा है तीन टा रहा है चार्ट रहा है पांच जन रहा ये आप कौन कर ए बी सी डी ये सब फेस क्वेश्चन साउथ को कौन कहे ये आप फेस क्वेश्चन कौन साउथ को इतनी यार मन रखता ये पांच जन रहा सेमती नॉर्थ को फेस मैंने फेस टू फेस रही है नॉर्थ को भी फेस करते हैं कि जन पांच जन दे दीजिए यार व्हाइल एम एन ओ पी क्यू तमें लिखी पार एम एन ओ पी क्यू ये आप कड़े फेस करते नॉर्थ को फेस करते इतनी तो आप माइंड कॉन्सेप्ट क्लियर है ओके हाय लेडीज सिटिंग सेकंड ओके सेकंड रो आप जो सेकंड जो लाइन रोचे आप नॉर्थ को फेस करते ओके इतनी तो समस्त बुझे बर्तमान क्वेश्चन को सल्व ये सीरीयली बसबे आपको आपको आरेंज करने पड़ो आप एम एन ओ पी क्यू बस इतनी मन रखे ए बी सी डी ई रो फेस आप साउथ को रही है आउ गए कथ एम एन ओ पी क्यू रो फेस आप नॉर्थ को रही है ये जिन माइंड में थी अच्छे ना आप क्वेश्चन भूल बारे जाइपे से कहे बी हु जस्ट नेक्स्ट टू द लेफ्ट ऑफ डी ओके तो डी रो फेस क्वाड रोचे साउथ को रोचे ओके तार लेफ्ट रही है मानी ये आप राइट बनी जाए आप लेफ्ट बनी आपको बी को ये बसाया पड़ा कौन कहे बी को भूल भाल रे डी रो राइट रे बसे देवे डी रो लेफ्ट रे बसाया पड़ा ओके तापर से कहते बी हु बी जीए कि आप लेफ्ट डी रे बस बी मन रखे अपोजिट टू कहार अच्छी आप क्यू रे अच्छे मैक्सीम ये भूल भाल करते ठीक से कंडीशन पड़े ये जो कहते बी जीए अपोजिट टू क्यू ना कि डी जीए अपोजिट टू क्यू ये जो कंडीशन टा कमा लगी क्या लगे यार बी लगे केवे भी डी यार लगे देवे ये जिन भूल करके एक्जाम भूल भाल करके पड़े आसे मुझे जानी यार ताको ठीक से लिखी तपर डेफिनेटली गोटे किए बस ओके सर गला कथा ओके सी एंड ए ना डायगोनाली अपोजिट ना मैं जब आप मोटे एक्जामपल देखिए रियल सी ना जब सी एटी बस आप कौन रहा एन एटी बस पार ना आप सी एटी बस पारे ना आप एन एटी बस पारे ये आप अपोजिट मैंने डायगोनाली आपको कहते डायगोनाली अपोजिट कौन कहे डायगोनाली अपोजिट डायगोनाल मैंने आप जानते यार एमती यार थे ना डायग्राम सी एट थी आप एन एटी बस आप ना एमती पारे सी एट थी आप एन बस बट एमती करदेवे यार एटी आप लिखीदे एन एटी आप सी लिखीदे बिकज आप एन फेस करेंगे कौन आप नॉर्थ को फेस करेंगे से ऊपर रखीदे यार यही जिनसा को मार्क करके बसीदे समस्त बुझे ओके नेक्स्ट जा डायगोनाल अपोजिट सी एन आम बुझे सी कहे इज अपोजिट टू ओ तो डेफिनेट आम कह इज अपोजिट टू ओ ओके ओ हु इज नेक्स्ट टू द राइट ऑफ एम ओके सी कहे एम राइट कौन कहे एम राइट आप किए बस इज अपोजिट टू ओ ओके एम राइट ओ बस गोटे मन रखे इ इज अपोजिट टू ओ तो मैंने आप बसिया कथ बस ये गोटे आप कंडीशन कौन कहे ये आप फास्ट कंडीशन थी ये आप सेकेंड कंडीशन ठीक अच्छे बट आगे जी पी हु इज जस्ट टू द पी हु इज जस्ट टू द लेफ्ट ऑफ क्यू क्यू रेफ्ट आप किए बस आप पी बस तो डायरेक्टली ये बसदेवि बेसी किसी भाविया दरकार नहीं कौन कहे ये मुझे डायरेक्टली बसदेवी तपर से कहे तपरि जाना आप रहा पी जे आप फेस करते हैं डी को फेस करेंगे ये नर्माली जाना तो ये कंडीशन आपको पढ़िया दरकार नहीं से कहे एम इज आट एंड ऑफ द लाइन तो सरगला एम आप कौट एंड ऑफ द लाइन बस जब आप एम जब एंड लाइन में बस मैंने एम आप लेफ्ट हैंड में बस के तो राइट हैंड तो बस बुन तो लेफ्ट हैंड डायरेक्टली बसाया जा आ सब क्वेश्चन को बर्तमान इजिली आम सल्व करें ओके एम आप लेफ्ट एंड में बस तो ठीक अच्छे आम एम को यही बसई देखे सैड्रे ओ बसा बिकज आप कौन आस डेफिनेटली एन बसिया कथ बस बिकज एन कर्नर फेस कर एन कर्नर खास सहित सी सहित फेस करेंगे एन को डेफिनेटली सी जगह हम पुट करने पड़ो मो कहता समस्त बिकज अलरेडी एम गोटे एंड नहीं आ गए आप कौन रोक एन भी गोटे एंड नब तो समस्त ये कनसेप्ट क्लियर होगा बाकी आप सब तक आरेंजमेंट आप सामने अच्छे देखी पड़ते यार समस्ते सी आउ एन होगा बाकी आप जो आरेंजमेंट अच्छी दयाकर बसाई चेस्टा करते ई बस कहार ओ को फेस कर समस्त बुझीगले ना ओ को फेस कर आउटे किए रहा आपको रही है ए बी सी डी ऊपर रही है ए आप ए रही है तो डेफिनेट यार ए बस जब आप बुझीपारे समस्त यार रिक्वेस्ट करेंगे आउ थे भिडियो को देखिए आप कनसेप्ट क्लियर करेंगे बिकज आउ थे मत कह से नेसेसरी नहीं बिकज इजी क्वेश्चन था यार क्वेश्चन कम मन थोड़े चेक ना तब कहे इन द ओरिजिनल आरेंजमेंट हु सिटिंग जस्ट अपोजिट टू एन कौन कहे अपोजिट टू एन तो एन अपोजिट रे किए रही ए रही है समस्त फाइंड आउट कर देते हैं ऑप्शन आप कौन रही बी राइट आंसर रही होप सर ए आरेंजमेंट भी समस्त माइंड कनसेप्ट क्लियर होती है गोटे आरेंजमेंट लास्ट आरेंजमेंट कराया बड़ क्वेश्चन यार छोटे क्वेश्चन अच्छे यार आराम से दिखे जमा भी टेंशन नहीं मुझे सहित अच्छी क्वेश्चन को सल्व करी आठ बहुत बड़ बड़ क्वेश्चन आसे बट आम जितने लेवल को पिक कर पिक कर सारे ये क्वेश्चन आप लास्ट आंसर दे दिखाँ समस्त ठीक दिखाँ कहीं भी मिस्टेक कराया दरकार नहीं ट्राए कले सी कौचिया आप बी सी डी ई आप कौन रहा आप ए रहा बी रहा सी रहा डी रहा ई आप कौन फेस करते डेफिनेटली आप साउथ को फेस करते क्लियर मेनसन कर ऑल ऑफ देम साउथ मैंने ये आप जो पांच जन अच्छे वन टू थ्री फोर पांच जन आप साउथ को फेस करेंगे आउ मन के पी क्यू आर एस टी आप कौन रहा
पी क्यू आर एस टी आप कड़े फेस करेंगे नर्थ को फेस करेंगे एति की तो भाई समस्त स्टार्ट रहा जना पड़गला बर्तन आपको इरेज करते बिकज आई थिंक मत किसी लेंदी दरकार पड़ पारे इरेज करते समस्त बुझे ये कंडीशन अच्छी नेक्स्ट आम आगे जाए क्वेश्चन को सल्व करने चेस्ट करें यू ओके ए सीट ए इज सीटिंग थर्ड टू द राइट ऑफ बी तमें बी थर्ड राइट आप किए बस ए बस आप थर्ड राइट ओके तो मैंने डेफिनेटली आप साउथ को फेस करा तो बोलबाल डायग्राम करेंगे से कहते ए सीट थर्ड टू द राइट ऑफ बी तो मैंने बी थर्ड राइट बी आप थर्ड राइट तो ये बनवा ना राइट ओके फास्ट सेकंड थर्ड आप ए बनब जो मैंने भावुच यार बी थर्ड राइट ये बनब बिकज आप जदि नर्थ को फेस करते हैं तो पड़ता है बट आप जानते बी कड़े फेस करेंगे साउथ को फेस करेंगे ये क्लीयर कट मेनसन था ए सी डी आप सरी ए सी डी आप साउथ को फेस करते तो बी थर्ड राइट आप कौन बनब ए बनिया कथ बन एक तो यार समस्ते पिक कर सारे तले मुझ डायरेक्टली यार चार जनक बसई दूसरी बिकज कम हो तो अल्टरनेटिवली किए गए फेस करो ओके समस्ते बुझे कि ए सीट थर्ड टू द राइट ऑफ बी द वन हु फेसेस टू बी ए तो मैंने एक जी फेस कर फेस कर सेकेंड टू द लेफ्ट ऑफ पी तो मैंने पी सेकेंड लेफ्ट सी बस एति की तो भाई समस्त जानते पी सेकेंड लेफ्ट सी बस जी ए को जी फेस कर समस्त इतनी धरीगले मुझे डायग्राम टाक इरेज कर दूसरी जो जिस दरकार नहीं मुझे इरेज कर दूँ अदरवाइज कन्फ्यूजन हो पाए यार ओके इतनी तो मुझे इरेज कर दी ओके समस्त बुझे इतनी डायग्राम समस्त माइंड में कन्सेप्ट क्लियर होगा ओके सी कहते द वन हु फेसेस टू पी तमें जी फेस कर पी को सेटिंग टू द इमीडिएट लेफ्ट ऑफ सी ओके तमें सी इमीडिएट लेफ्ट तो सी एटा रही है इमीडिएट लेफ्ट जानते हैं इमीडिएट लेफ्ट आपटा पोर्सन बनब एति तो समस्त जना ओके समस्त बुझे से कहते द पर्सन हु सेटिंग अपोजिट टू सी सी को जी अपोजिट फेस कर इमीडिएट नेबर ऑफ क्यू ओके तो सी को जी फेस कर अपोजिट सी कौन रही है इमीडिएट नेबर क्या रहा क्यू रही है तो ऑलरेडी यार पी रही है रेपिट आम क्यू को ये बसई पार्बा के इजिली यार जिन सर्ट आउट हो चलती कंडीशन को पढ़ी चलचे क्वेश्चन आम सर्ट आउट कर चलचे ओके सी कहते इज सीटिंग टू द एनी अफ द पोजिशन टू द लेफ्ट ऑफ वन हु सीटिंग अपोजिट टू आर ओके सरीगला बर्तमान क्वेश्चन को बुझे पड़ा से कहते इज सीटिंग टू एनी अफ द पोजिशन लेफ्ट ओके इज फेस कर सीटिंग एनी अफ द लेफ्ट लेफ्ट रही लेफ्ट रही लेफ्ट रही वन हु सीटिंग अपोजिट टू आर तमें अपोजिट टू आर मैंने आर को जी अपोजिट फेस कर आसो कहली जी ये आसो तार आप लेफ्ट बस कहली आप लेफ्ट इ बस आपटे आसा कथ आस होप्स मो कथ समेत बुझे गले डाउट अच्छे टेंशन नहीं मुझे कंडीशन आउरी क्लीयर कर बिकज बुझे जाए टी डिफिकल्टी मत भी फेस होती कारण आप कंप्यूटर मैंने भिडियो यूट्यूब देखुन ना ओके इ इज सीटिंग टू द एनी अफ द पोजिशन लेफ्ट ओके लेफ्ट फेस कर लेफ्ट रही इ लेफ्ट रही कह लेफ्ट रही राइट और लेफ्ट कहाँ रही जी आप फेस कर फेस कर किए आप आर को जी फेस कर आर अपोजिट जी रही है किए रही है मतलब जाना ना तार लेफ्ट किए रही है इ रहा कथ रही है यह कंडीशन दया भलसे फाइंड आउट कर रखते हैं ओके सी कहते टी सीटिंग एनी पोजिशन टू द लेफ्ट ऑफ वन हु फेसेस टू ई ओके इ को जी फेस कर फेस कर तार लेफ्ट रही है कौन कहे टी तार लेफ्ट रही है ओके तमें टी तार लेफ्ट रही है तमें इ आप जी फेस कर तार लेफ्ट आप टी आसा कथ आसो कौटे आसे जाना नहीं बर्तन आपको पुट करने जा देखा कितने दूर आपको पसबल हो पार्टी ओके फास्ट कथ कह दस जन बस आम चार जन अलरेडी बसई सारी तरह मन कहे आम इ कौट बसा जा जदि मुझे इ को आप बसू कौन कहे इ को ये बसू तो डेफिनेट आप कौन बनब इ को ये बस तार लेफ्ट किए बस किए गोटे बस कथ बस मैंने तार रईट्रे गोटे किए रोह जहाँफल आप ये पसबल इ तो ये केवे भी आसी पार ना बिकज आम ये कंडीशन प्रूव हो कहार गोटे लेफ्ट इ बस कौन कहे कह रोटे लेफ्ट इ बस जब आम एट इ को बसा एटी गोटे लेफ्ट किए आस जोटा कि पसबल नुह ओनली गोटे कंडीशन ये आप इटे हिं बसी पार तो आम पांच जन को ये बसईदे समस्त यार बुझीगले पाँच जन बसईदे आठ आप आर बस क्लीयर कर मेनसन थी आउ समस्त यार बाकी रिमेनिंग डायग्राम किसी बचाने आम समस्त बसई सारे आठ कथ सी आठ टी बसा कथ बस कहते टी बसा कथ बस समस्त ये फाइंड आउट करदे बाकी रिमेनिंग जी बंचे आम पुट आउट करदे ए आप बी सी डी बसई जाए क्यू आप्यू रहा क्यू रहा पी रहा आउ रहा एस रहा एस ये बसईदे बाकी क्वेश्चन आम रईट आंसर देखा चेस्टा करवा क्वेश्चन कम पचारे फाइंड आउट द ऑड वन ओके ऑड वन मैंने देखी पार्टी लिखी इ क्यू बी एस ओके इ क्यू बी एस तमें इ ये अच्छी क्यू ये अच्छी आउ बी बी सरी बी एटी एस तो अच्छी आउ बी बी तो आप भूल जाए जो टोटाल भूल होगा आप तीन जनाक कर्नर थे आठ बी तो कर्नर ना ना तो रईट आंसर आप कौन बनब आउे कहीदे इ आउ क्यू बी आउ एस ए चार्टा को भितर ये गोटे कर्नर नथ से रईट आंसर बनी ओके तो चार्टा भितर किए आप कर्नर ना बी कर्नर ना बाकी आप इ था कर्नर में एस था कर्नर आउ क्यू था कर्नर में क्वेश्चन रईट आंसर एमती देखा पड़ो एक्जाम भाया क्वेश्चन बनब होप्स यार आप दसटा क्वेश्चन कल लिनियर सीटिंग अरेंजमेंट जो सिंगल लाइन था आप पार्ला लाइन था होप्स समस्त बुझे जब कौन से डाउट कन्फ्यूजन ना मतलब कमेंट करेंगे डेफिनेटली कमेंट आंसर देखें चेस्ट करेंगे जब कौन से क्वेश्चन आप फसुचन सल्व करेंगे आउ थे यार भिडियो को देखते यार इजिली यार बुझीपारे आशा करती पारे समस्त बुझी सारे तो ये मुझे भिडियो को एंड कर भिडियो शेष पर्यटन देखो आपको बहुत बहुत धन्यवाद।